खैर कराची वालों से भाई ये अपील करूंगा मैं मैं झाती मेरी अपील है भाई मुजम्मिल भाई का साथ दो यार आप अभी बिज़नेस कर रहे हो शौक़ में लगा रहे हो या क्या चक्कर है सर बिजनेस कर रहे हो बिजनेस कर रहे हो आप टोटली पढ़ाई ही नहीं कर रहे जी जी सर पढ़ाई वगैरह छोड़ दी पढ़ाई छोड़ दी यार आ जाओ यार यहाँ पे आओ कम से कम एक बार आओ जायका अच्छा लगे तो बार बार आओ जायका अच्छा ना लगे ना तो कम से कम भाई को बता के जाओ कि ऐसे नहीं इसको ऐसे कर लो तो कामयाब हो जाओगे यार अट्ठारह साल का लड़का है यार मुजम्मिल भाई अल्लाह ताला आपको खुश रखे कामयाब करे कराची वालों का दिल बहुत बड़ा है आपके पास आएंगे यहाँ खाएंगे और आपको रिव्यू भी देंगे और आप वीडियो में भी रिव्यू तो भाई हम करते हैं शुरू क्या रिव्यू के लिए और ये आ रही है जी चपाती और चपाती का आ रहा है निवाला बिस्मिल्लामान रहीम और थोड़ा सा इसको डिप करेंगे चटनी में मज़ा नहीं आया चटनी ज्यादा मजा नहीं आया बहुत मजा आया आ, बहुत मजा आया दाने में बिल्कुल सही कहा आपने <laughs> क्योंकि भाई ये चपली कबाब जो है ना अच्छा हम लोग झूठ वूट का रिव्यू नहीं देते भाई हमने यहाँ पे पैसे लेके कोई वीडियो नहीं बना रहे हमें पता चला कि इस बच्चे ने कबाब लगाए हैं चपली कबाब और हम बहुत दूर से वीडियो बनाने के लिए आए और ये जो वीडियो है भाई सच्ची वीडियो है इस बच्चे से क्या पैसे लेंगे यार जो पचास रुपए का कबाब यहाँ पे बेच रहा है तो हम यहाँ पर इसलिए आए कि इसका काम बेहतर हो सके कराची वाले यहाँ पर आए उनको जायके का पता चल सके जगह जगह अस्सी सौ अस्सी सौ रुपए का चपली कबाब बिक रहा है लोग बेच रहे हैं हम उनको गलत नहीं कहेंगे वो भी अल्लाह ताला उनको भी कामयाब करे भाई ढाई सौ रुपए का एक पाउच अपनी मिल रहा है मैंने होटल की बना वो तो एक नामी गिरामी है ना नॉर्मली जो बिक रहा है तो ये देखे जी पराठे आ गए माशाला पराठे भी ये तवे के ऊपर बना के दे रहे हैं तो जी यहाँ पर आप आए बस यही मैं कहूँगा कौन सी जगह है मैंने आपको वीडियो में बता दिया था भाई ये बिरयानी चौक है जो की मकसूद कौन सी जगह मंजिल का बिरयानी चौक आयशा मंजिल का बिरयानी चौक है यहाँ पर आए भाई मुजम्मिल यहाँ पे खड़ा हुआ है बच्चा अठारह साल का है यार और यहाँ पे स्टॉल लगाया हुआ है इसने कबाब का आप लोग आए आपको मजा आएगा इन शाम वाले आज हम मौजूद हैं भाई बहुत जबरदस्त जगह पर और ऐसी जगह है कि पचास रुपए में आप यहाँ पर खाना खा सकते हैं सहरी कर सकते हैं और यहाँ पर आए पचास रुपए की सहरी तो नहीं होगी मगर पचास रुपए की वो चीज मिल रही है जो इलाके में ज्यादातर ज्यादातर इलाकों में अस्सी रुपए नब्बे रुपये का ये कबाब है भाई चपली कबाब यहाँ पर पचास रुपये में एक कबाब दिया जा रहा है उसके साथ मिर्चें होती हैं जी ये मिर्चें हैं ये देखें जी ये मिर्चें हैं मसाला बड़ा ज़बरदस्त है बराबर में चपाती बन रही है जो पंद्रह रुपये कीमत है अब भाई से मालूम करते हैं यार ये पचास रुपये पहली बात तो ये कि वारे में कैसे आ रहा है दूसरा ये इन्होंने कब लगाया और एरिया कौन सा है वालेकुम असल वालेकाम भाई पचास रुपये में कैसे वारे में आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन बारे में आ रहा सर ये क्या है इसमें जो कबाब के अंदर क्या क्या चीज़ है सही कहते हैं कीमा है प्याज़ है टमाटर है अदरक लहसुन है मिर्ची वगैरह है काफ़ी आइटम वही चीज़ है जो सत्तर अस्सी नब्बे रुपये का मिल रहा है दूसरी जगहों पर जी सर माशा वही है वही चीज़ है साइज भी तकरीबन वही है भाई हमारे इलाकों में भी इस तरह की चीज़ मिल रही है और ज़्यादा अब लगाई जा रही है क्योंकि ये गरीबों का जो है ना समझ लो पेट भर जाता है सौ रुपए में बिल्कुल सर ऐसे बिल्कुल सौ में पेट भर जाता है चटनी भी आ गई तो मिर्च मिर्चे भी आ गई मसाला भी आ गया रोटी भी आ गई दो रोटी ली एक कबाब लिया जी सौ रुपए में पेट भर गया अच्छा आप ये बताएं कि कब से लगा रहे हैं और इतनी छोटी सी उम्र में लगा रहे हैं चक्कर क्या है चार महीने हो गए यहाँ पे चार महीने हो गए यहाँ पे लगा रहे चार महीने हुए जब ही ये कढ़ाई वड़ाई बड़ी साफ सुथरी है जी नया चाहिए साफ सुथरी हमेशा रहेगी या अभी ये भी रहे। रहे। और और तेल भी ऐसा है भाई तेल जमीन नजर आ रही है जो ये टाई बनी हुई है ना इसकी जमीन नजर आ रही है तेल कौन सा इस्तेमाल कर रहे हैं सर तो ये ऑयल इस्तेमाल कर रहा पकवान पकवान तो जाहिर है ऑयल इस्तेमाल कर रहे हैं कौन सा एक नंबर है तो। नाम क्या है इसका आवाज आवाज पकवान देंगे भाई बंदे ने छुपाया नहीं ये नहीं कहा मैजान तल्लो अभी ये नहीं कहा मगर जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो अब नॉर्मली घरों में इस्तेमाल इसी तरह की क्योंकि महंगाई बहुत हो चुकी है कीमत इसकी पचास रुपए उससे बड़ा भी कोई है उससे बड़ा सौ डेढ़ सौ वाला बड़ा है स्पेशल स्पेशली बना के अंडे वाला जो चल रहा है पचास रूपए पचास रूपए क्या है इस जगह का अरे बिरयानी चौक के था आयशा मंजिल आयशा मंजिल बिरयानी चौक बिरयानी चौक अच्छा कराची वालों को क्या कहोगे यहाँ आए या जहाँ आए वही रहे यही है सर यहाँ पे आओ भाई भाई नाम क्या आपका मुजम्मिल नाम है सर मुजम्मिल भाई आपकी उम्र क्या है चौबीस साल है बाईस साल है सर भाई अट्ठारह साल उम्र है अबे नहीं करो यार अट्ठारह साल की उम्र में यार इतने मशहूर हो गए हो तुम तो, कराची से दूर दूर से लोग यहाँ खाने के लिए आ रहे हैं लाइन लगी हुई है रश लगा हुआ है तो खैर कराची वालों से भाई ये अपील करूँगा मैं मैं ज़ाती मेरी अपील है भाई मुजम्मिल भाई का साथ दो यार आप अभी बिजनेस कर रहे हो शौक में लगा रहे हो या क्या चक्कर है सर बिजनेस कर रहा हो बिजनेस कर रहे हो आप टोटली पढ़ाई ही नहीं कर रहे जी जी सर पढ़ाई वगैरह छोड़ दी पढ़ाई छोड़ दी यार आ जाओ यार यहाँ पे आओ कम से कम एक बार आओ जायका अच्छा लगे तो बार बार आओ जायका अच्छा ना लगे ना तो कम से कम भाई को बता के जाओ कि ऐसे नहीं इसको ऐसे कर लो तो कामयाब हो जाओगे यार अठारह साल का लड़का है यार मुजम्मिल भाई अल्लाह ताला आपको खुश रखे कामयाब करे कराची वालों का दिल बहुत बड़ा है आपके पास आएंगे यहाँ खाएंगे और आपको रिव्यू भी देंगे और आप वीडियो में भी रिव्यू दिएगा अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा हमें दुआओं में याद रखेगा इन इसी तरीके की बल्कि इससे और मजीद अलग अलग नई नई चीजें हम लेकर आते रहेंगे असल वरम्ह चैनल खास और आम की टीम आपसे आपके दिल की किसी कारोबार की या माशरे के फायदेमंद मशोरों की मालूम हासिल करना चाहती है अगर आप हमसे राबा करना चाहें और किसी जायज मकसद के तहत वीडियो बनाना चाहें तो हमसे कर सकते हैं अपनी वीडियो बनवाने के लिए इस नंबर पर व्हाट्सअप करें शुक्रिया